सो हेलो डियर स्टूडेंट्स, जिस नोटिस का सबको इंतज़ार था वो आ चुका है। देखिए, श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड ने जो टाइपिंग टेस्ट है उनकी डेट अनाउंस कर दी है। तो जूनियर असिस्टेंट और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए टाइपिंग टेस्ट की डेट्स अनाउंस हो चुकी है। तो सबसे पहले जूनियर असिस्टेंट के लिए 1 और 2 तारीख रखा है और 3 से 9 तक रखा है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि 5 मिनट का टेस्ट होगा और जूनियर असिस्टेंट के लिए जो है वो 40 वर्ड्स पर मिनट होंगे और 95 एक्यूरेसी होनी चाहिए, और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 35 वर्ड्स पर मिनट और 95 एक्यूरेसी होनी चाहिए। तो ये वही नोटिस है जिसका सबको इंतज़ार था कि कब टाइपिंग टेस्ट होगा। तो जिन्होंने अपने टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस कर ली है उनके लिए बहुत अच्छा है, और जिन्होंने अभी अभी स्टार्ट करनी है उनके लिए भी मैं कहूँगा कि 10 दिन का टाइम एनफ टाइम है। अगर आप रोज़ के 2 से 3 घंटे दे सकते हो अभी भी, तो आपके 40 वर्ड्स पर मिनट हो सकता है अभी भी। तो चलिए इसकी जो लिस्ट आई है उनको देख लेते हैं। अलग अलग लिस्ट हैं। देखिए, जो पहली लिस्ट आई है वो है जूनियर असिस्टेंट की, और जूनियर असिस्टेंट में ये पूरी की पूरी लिस्ट दी हुई है। तो सुबह 10 बजे से टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होगा और दोपहर के 1 बजे तक। तो एक तारीख को 10 से 1 बजे तक होगा, और वही 2 तारीख को भी 10 से 1 बजे तक होगा। तो ये है लिस्ट। तो लिस्ट आप साइट पे जाके देख सकते हैं। और दूसरी लिस्ट आई है डाटा एंट्री ऑपरेटर की। ये एग्ज़ाम भी 3 तारीख से स्टार्ट होंगे और 9 तक चलेंगे, और सुबह 10 बजे से 1 बजे तक। ठीक है, लिस्ट आ गई है साइट पे, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं। ओके, ऑल द बेस्ट टू ऑल द एस्पिरेंट्स।